अस्सलामुअलैकुम औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ खांसी। सब लोगों को खांसी बहुत ज़्यादा आती है, इसकी रेसिपी। डॉक्टर्स के पास जा जा के इंसान थक जाता है, इसीलिए मैं ये आज बना रही हूँ। सिर्फ 1 चम्मच ये है अदरक को थोड़ा सा पीस दिया है मैंने, और इसको अब थोड़ा सा खुश्क होने देंगे। थोड़ा सा इसका पानी खुश्क हो जाएगा, फिर हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़ का। अब हम इसमें डाल रहे हैं गुड़। इतना 1 छन्नी मैंने गुड़ लिया है। 1 चम्मच ये अदरक की है और ये गुड़ है, इतना सा 1 छन्नी। इसको हम डाल देंगे और गुड़ के अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, ताकि ये थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, सिर्फ ये 1 चम्मच, सिर्फ 1 चम्मच, ताकि जो गुड़ है ना वो जले ना और मेल्ट हो जाए ज़रा आसानी से। ये चूल्हे की आग हम आहिस्ता ही रखेंगे ताकि गुड़ नरम हो जाए। ये जब तक गुड़ मेल्ट हो रहा है, इसके अंदर थोड़ा सा हम डालेंगे हल्दी पाउडर, सिर्फ इतनी सी हल्दी पाउडर, और इसमें ऐड करेंगे काला नमक। ये इतना सा काला नमक डालेंगे, और इसमें इतना सा घी डालेंगे हम इसमें। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। इसमें थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड करेंगे। ये थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर रहे हैं। ये जब तक ये देखेंगे इस तरह की शक्ल में आ रहा है, अब इसको हम ना थोड़े से पानी में डाल के देखेंगे कि ये इसकी जो सख्त सी, इतनी सख्त भी ना हो, इतनी नरम भी ना हो, बस से छोटी सी ठंडे पानी में डालिए। ये देखें, ये ऐसे हो गई है। मैं नरम बनाऊंगी, नरम ही बेहतर रहेगी। ये देखें नरम है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं। थोड़ी सी 10 मिनट और पका लेते हैं, फिर इसके बाद देखते हैं। 10 मिनट और पकाना है इसको, 5 मिनट इसको और पकाना, ताकि इसका कड़कपन सा आ जाए। जब तक हम इसकी ना ये मैरिनेट करते हैं प्लेट जिसमें हमने डालना है, इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लें ताकि ये चिपके ना नीचे। ये देखें, इस तरीके से ऑयल लगा लिया। चलो, ये अब जब तक तैयार हो रही है, हम ना इसको ऐसे एक दफ़ा फिर पानी में डाल के देखते हैं, शायद कि ये सही हो जाए। ये देखें, थोड़ी सी डालनी है, बिल्कुल थोड़ी से पानी में, ठंडे पानी में डालनी है कि ये बन रही है कि नहीं बन रही। ये देखें, ये थोड़ी सी नरम है, थोड़ी सी और सख्त हो जाए। इसको देखें, ये पकते हुए 10 से 20 मिनट हो गए हैं, तो ये इस शेप में आ जानी चाहिए। और लेकिन इसका ध्यान रखिएगा कि ये हाथ पे बिल्कुल भी लगे ना, क्योंकि ये बहुत गर्म होती है और गुड़ है मीठा, तो ये अगर हाथ पे लग गया ना हल्का सा भी, तो हाथ जलने का होता है, तो आपने इसका ध्यान करना है। ये हमने ना चूल्हा अब ये देखें बंद कर दिया है, और इसको ठंडा भी ज़्यादा नहीं करना, और थोड़ा सा इसी तरह चलाते चलाते कि ज़रा सा इसका भाप निकल जाए, फिर इसको प्लेट में एक निकाल देना है। ये देखेंगे, थोड़ा थोड़ा सा लेकर ना हमने ऐसे प्लेट में निकालना है, ताकि ये टॉफ़ी सी बन जाए। ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो बेशक आप हाथ से भी कर लें, तो मैं दोनों तरीके से आपको दिखा दूंगी। थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो मैं हाथ से भी कर दूंगी, चम्मच से या कोई सांचा। वैसे तो ये प्लेट में डाल के तो बेहतर है। ये देखें, ये मैंने थोड़ी सी हाथ से बनाई है, थोड़ी सी वो हो गई थी, ज़रा ठंडी सी हो गई थी। ये देखें, ऐसे बना के मैंने ऐसे रखी है, ऐसे रखी है, ताकि ये ना बिल्कुल सही हो जाए।
ये देखें, अब ये देखें ये कैसी बन रही है छोटी सी। ये बच्चे बूढ़े सब, ये कोई नुकसान नहीं है, ये आप खा सकते हैं इंशाल्लाह। इससे आपको डॉक्टर के पास जाने के लिए नहीं होगा। खांसी और ज़ुकाम के लिए तो आप डॉक्टर पे नहीं जाएंगे इंशाल्लाह। ये बनाकर एक दफ़ा आप रख लें। ये देखें, ये कम वक्त में ढेर सारी बन के तैयार हो गई हैं। और ये देखें, ये आप अब इसको आप सेव कर लें और दिन में 2 टाइम बच्चों को दें, और इंशाल्लाह इससे आपके बच्चों की खांसी दूर हो जाएगी। ये देखें, इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ दूसरों के साथ शेयरिंग भी करें। अल्लाह हाफ़िज़।